उमुलम आयशा सदीक़ा रजी अल्ला रिवायत करती कि मैं घर पर थी एक खातून आई उसने दो यतीम बच्चियों को उठाया हुआ था दोनों भूखी थी माँ भी भूखी थी फ़ाके के साथ थी। उसने कहा कि हम फाके से हैं कई दिनों से फ़ाके से भूख से हैं कुछ खाने का हो तो दें उम्रमुमिन सैद आयशा सदीक़ा रज़ी अल्लाह तरमाती हैं मैंने तीनों खजूरें उनको दे दी उसने एक खजूर एक बेटी को खिला दी दूसरी खजूर दूसरी बेटी को खिला दी खुद भी फाके से थी भूख से तो एक खजूर खुद खाने लगी वो खजूर उसके लबों के मुंह के करीब ही गई थी कि दो बेटियाँ इतनी भूखी थी कि उन्हें अपनी खजूरें कुछ खाई आधी कुछ मुंह में थी दोनों ने हाथ बढ़ाए कि ये भी हमें दे दे, दे इतनी भूख से थी शिद्दत में उस माँ ने अपने मुंह के करीब से खजूर वापस हटा ली उसके दो टुकड़े किए और आधा आधा टुकड़ा दोनों यतीम बेटियों को खिला दिया खातून चली गई हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्ला तरमाती हैं इतने में आकलम तशरीफ लाए मैंने आकलम को सारा माजरा सुना दिया यार सुल्ला ये वाक़ा हुआ आकर ने सुना तो आकलम ने बेसाख्ता फरमाया अल्लाह ने उस खातून को जन्नत में दाखिल कर दिया नार, अल्लाह ने उस पर दोजक की आग हराम कर दी जिसने यतीम बच्चे बच्चियों की कफालत इतनी मोहब्बत के साथ की उस पर दोजक हराम हो गई जन्नत वाजिब हो गई आकल सलाम ने फरमाया आना काफिलयतीम में कहा फिर जन्ना मैं और यतीमों की कफालत करने वाला जन्नत में इस तरह होंगे जैसे ये दो उंगलियां इकट्ठी जुड़ी हुई जैसे दो उंगलियां जुड़ी हुई हैं यतीमों की कफालत को बहुत बड़ा एक्ट ऑफ चैरिटी और एक्ट ऑफ वर्शिप करार दिया